height than the antennas facing him. This is against the regulations of the Department of Telecommunications, the Government of India. Government of India, Department of Telecommunications guidelines says very clearly that the antenna cannot be fixed at a height to or when a building is opposite at a higher height. And that is what we have to fight jointly. And we thank Irfanji for having come here and supported us. Do shabd boliye Irfanji, usko boliye. You can speak about radiation effect. Aapke vichar hai, let him let him offend. Okay, okay, okay. I'm just saying that we as a citizen we should be responsible. We can't be just, you know, deaf and dumb. We should know what's affecting us, what's happening. No, there are things which took so much of time for us to get enlightened. Like there was need to produce more harvest, so there was fertilizer to produce. Then, you know, we came to know what harvest we had. With the cigarette lobby, you know, it took hundreds of years to prove that those cigarettes are harmful. So it's the same similar thing. You know, we are not against the communication, but the guidelines should be proper. सर इधर आ सकते हैं परमिशन ऑफ दैट बिल्डिंग बट नो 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 परमिशन हैज बीन टेकन फ्रॉम नेक्स्ट बट देयर आर एंटिटीज Sometimes what happens, you know, I have a building, I have taken permission, but it is affecting you. Yeah. Exactly. That's what I'm saying. Surrounding buildings have to be also taken. Surrounding area. Surrounding buildings have to be taken into confidence. Exactly. But we are the ones bearing the brunt. It's not the question of taking anybody into confidence. We should take science and law into confidence. The science should say there is no harm to anybody, but the committee member at that time says yes sir, that's out. That should not be the case. Then the law should come to protection. Law should take down. These are the areas. My dear sir, I am answering your question now. We have filed a public investigation in the Bombay High Court, headed by Jhul Chawla and nine victims, not from Malabar Hill. They are from Mira Road, South Bombay, Bandra, to the other Parsi colony, from New Bombay, all the way to Mahim. So we have covered the whole Bombay, but the law takes its own time. That is the problem. Lokhandwala is a party to that petition. Lokhandwala is not a party to the petition. You can become a member, you can become an intervener. But the problem is, this was done 6 months, 7 months back when your situation did not arise with this park and the problem. नहीं, तो आप बोलिए कोई बात नहीं, आप ट्राई करो।
हाँ, रेडिएशन के नॉर्म्स जो भी हैं वो कई बार फॉलो नहीं होते हैं, तो जस्ट लोगों को पता चलना चाहिए. लोगों को पता चल रहा है कि रेडिएशन नॉर्म्स बहुत ज़्यादा हैं और लोगों की हेल्थ इफेक्ट हो रही है बहुत ड्रास्टिकली. सो कई बार क्या होता है कि जो गवर्नमेंट होती है उसके इंटेंशन अच्छे होते हैं, लेकिन नीचे लेवल पे किस तरह से कई बार रूल्स फ्लॉन्ट होते हैं. तो वी जस्ट वांट टू, हम लोगों का ध्यान अट्रैक्ट करना चाहते हैं और गवर्नमेंट का भी करना चाहते हैं, ताकि उनका जो इंटेंशन है वो सही हो, डेवलपमेंट हो, बट वो लोगों के लिए हो डेवलपमेंट. सर, अभी इन्होंने बात करते हुए कहा कि वो लोग चुपचाप आकर के रात में चोरी से गार्डन में या ऊपर कहीं पे भी लगा जाते हैं. सर, हाँ. आप किसी ब्रांड के साथ आप जुड़े हुए हैं, क्या सर आप उनसे कुछ इस तरह की शिकायत करेंगे कि इस तरह की वो न करें काम? नहीं, मैं किसी ब्रांड के साथ नहीं जुड़ा हुआ. इस तरह किसी ब्रांड के साथ नहीं जुड़ा हुआ कि एंटीना लगाए हुए. एंटीना किसी ब्रांड के साथ नहीं? सर, नहीं, मैं किसी के साथ नहीं जुड़ा हुआ. नेटवर्किंग ब्रांड के साथ? नहीं, मैं नहीं जुड़ा हुआ. सी, जैसे अभी 3G और 4G चल रहा है, 3G वर्क्स ऑन 1900 टू 2100 मेगाहर्ट्ज़, वेयरएज 4G विल वर्क नाउ ऑन 23 मेगाहर्ट्ज़, वेयरएज जो हमारे घर में माइक्रोवेव होते हैं वो 2500 मेगाहर्ट्ज़ पे चलते हैं. सो दैट मीन्स वी आर कमिंग क्लोजर टू द माइक्रोवेव, सो विच इज़ वेरी अनहेल्दी and which can cause cancer. So we have to be very careful with small kids, pregnant ladies and especially elder senior citizens, because it can cause cancer. और एक मिनट, ये प्रूव जो केस प्रूव हुए हैं रेडिएशन, उषा किरण बताइए उनके बारे में. उषा किरण बिल्डिंग में जिनके सामने ये मोबाइल टावर्स लगे हुए हैं, वहाँ पे उसके अंदर ये 5 केसेस ऐसे आए हैं जिसमें दे हैव गॉट कैंसर एंड दैट इज बीन प्रूव. डायरेक्ट रेडिएशन उनका था, एंटीना डायरेक्ट उनके फ्लैट की तरफ था. ये जो साइलेंट मार्च आज हमने रखा है, ये दिस इज अ अवेयरनेस कैंपेन. हम इस लोगों को, सिटीजन को, सबको जागरूक करना चाहते हैं, उनको इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं. ये जो रेडिएशन आज बच्चे जो छोटे छोटे गैजेट्स जो वाईफाई पे चलते हैं हाथ में लेके घूमते हैं, उसमें इतना हाई रेडिएशन है. बच्चे, प्रेग्नेंट लेडीज एंड सीनियर सिटीजन, इनका इम्यून लेवल बहुत लो होता है, जिसके वजह से दे कैन ईजिली गेट अफेक्टेड. हाफ एन आवर, अगर आप आधा घंटा इसको यूज़ करते हैं मोबाइल को, तो बच्चे के ये जो रेडियो एक्टिव वेव, हाँ जी, तो उनका कॉन्सेंट्रेशन लेवल, उनका परफॉर्मेंस लेवल बहुत बुरी तरह अफेक्ट करता है. तो हाँ जी, नहीं, सरकार को भी अवेयर करना चाहते हैं. सरकार का इंटेंशन अच्छा होता है कई बार, लेकिन जो नीचे का होते हैं, जो नॉर्म्स लागू करते हैं, वो कई बार जो है फ्लॉन्ट करते हैं उसको. तो सरकार को भी पता चलना चाहिए कि उनका इंटेंशन अच्छा है, बट कई जगह जो है उसको रूल्स, नॉर्म्स जो है वो फॉलो नहीं हो रहे हैं. ऐसा है, जब हमने ये शुरू किया था, हम सिर्फ 5 लोग थे, 5 के 50 हुए, 50 के आज 500 है. वी हैव अ कोर ग्रुप, जो हमारा कोर ग्रुप 30 लोगों का है. हम जहाँ जहाँ जिन लोगों को इससे तकलीफ होगी वो हमें अप्रोच कर सकते हैं. हमारे से जितना बनेगा इन वॉट एवर मैनर हम उनको मदद करेंगे. एंड वी विल गो एंड वी विल डू आर पीस साइलेंट मार्च एंड मेक द अथॉरिटी एंड द सिटीजन अवेयर अबाउट द हार्मफुल इफेक्ट ऑफ रेडिएशन. और जैसे जैसे सोसाइटी डेवलप हो रही है, एक नॉर्मल जिंदगी जीने के चैलेंजेस उतने ही बढ़ते जा रहे हैं. जैसे कि आप सब्जियों में जितना फर्टिलाइजर यूज़ होने लग गया, आपको पता नहीं है उसके इफेक्ट क्या हो रहे हैं. तो ये हर आम आदमी का एक कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबिलिटी है अपनी तरफ, कि वो जाने जो वो यूज़ कर रहा है उसके इफेक्ट्स क्या हैं. तो मोबाइल हम यूज़ तो कर रहे हैं, उसकी फैसिलिटी तो आपको पता है, लेकिन उससे किस तरह के आपको, आपकी ज़िंदगी में फ़र्क पड़ा है, आपकी हेल्थ में फ़र्क पड़ा है, वो आपको पता होना चाहिए. और ये ऐसा नहीं है कि मोबाइल को बंद कर देना चाहिए, बट नॉर्म्स फॉलो हों, ताकि लोगों की हेल्थ जो है उस तरह से इफेक्ट ना हो. जी, मेरे पर तो जब आंखें पड़ती है तो मैं कोई एक्टिविस्ट हूँ नहीं. जब मेरे पर आंखें पड़ती है तो मैं, यू नो, मेरे पास और कोई चारा नहीं है. आप लोग हैं, आप लोगों के थ्रू लोगों से बात कर सकते हैं, लोगों को बता सकते हैं.
तो यही मैं कर रहा हूँ क्योंकि मैं थोड़ा इससे सफ़र कर रहा हूँ इन चीज़ों से, तो इसलिए मैंने आके मुझे लगा कि आपको बताना चाहिए, लोगों को बताना चाहिए, डिपार्टमेंट्स को बताना चाहिए जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। थैंक यू। हमारे बीच में अशोक पंडित भी है, अरे सर पंडित जी आओ
कि आप आगे आओ, आप आगे चलो, हम तुम्हारे साथ हैं। Thank you.